साथियों नमस्कार। आज हम जिस पेड़ की बात करने वाले हैं वो आम का पेड़ है। और आप देख सकते हैं कि छोटे से आम के पेड़ में कितने सारे आम लगे हुए हैं। आप इसको घर पर कैसे लगाएं, इसकी कटिंग कैसे तैयार करनी है वो हम आपको आने वाले वीडियो में बताएंगे। आई होप कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और बेहतर होंगे। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। हम आपको और बहुत सारी जानकारी देते रहेंगे। थैंक यू।